इन जानवरों ने तो इंसान के साथ मजाक ही कर दिया। नंबर 1, ये देखें यहाँ पे ये लेडीज अपना खाना खा के और आधा छोड़ देती है और बंदर ने फिर उसके बाद क्या ही किया, इसको मारा है झापड़। ये 5G का ज़माना चल रहा है। अब स्टेप नंबर 2 में देखो ये कैसे यहाँ पे इस आदमी ने पूरा नीचे ज़मीन में रगड़ के पूरा खाना इसको दिया। उसके बाद ये तो पूरा झाड़ के खा रहा है। देखो कैसे ये खाना खा रहा है, ये देखो पूरा फाड़ दिया। स्टेप नंबर 3 में ये देखो ये कुत्ता कैसे चलते स्केट बोर्ड पे इंसानों की तरह ये तो चलते जाता है। उसके बाद तो ये टॉयलेट भी कर ले रहा है। यही बंदर देखो यहाँ पे कैसे चढ़ के इसका बैग में से कुछ खोजने के लिए जाता है, तो ये आदमी नहीं देता है, मार